हेलो एवरीवन, I'm डॉक्टर आसिफ, स्पाइनल स्पोर्ट्स सर्जरी स्पेशलिस्ट। आज मेरे साथ मिस्टर श्रवण कुमार हैं। ये कानपुर से आए हैं और इनको कई सालों से नेक में और बैक में पेन है। तो ये बताएंगे इनको क्या प्रॉब्लम है, क्या दिक्कत है आपको और कब से, बताइए सर। डॉक्टर साहब लगभग 5-6 साल हो गए। हमने वजनदार एक बोरी रखी थी सर पे। बोरी रखी थी। हाँ, तो बीच रीढ़ में मतलब बड़ा दबाव महसूस हुआ और दर्द हल्का सा हुआ। हाथों का सहारा कुछ किए रहे, लेकिन उसको आगे रख दिया। 2-3 साल कुछ चुनचुनाहट रही है कंधों पर, फिर दर्द भी धीरे धीरे होने लगा। ऐसे गला घुमाते थे या इधर घुमाते थे तो कभी कभी इतना खिंचाव होता था कि हमें चक्कर भी आ जाता था। चक्कर भी आता था। हाँ, इसके बाद में फिर धीरे धीरे यहाँ तक कमर तक फैल गया। कमर तक जी। तो इनका बेसिकली जो सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस है वो बेसिकली हैवी वेट लिफ्ट करने की वजह से इनको कंप्रेशन हुई है और इनका जो आरओएम है वो भी रिस्ट्रिक्टेड है। गर्दन घुमा के दिखाइए, ये देखिए, इससे ज़्यादा इनका गर्दन जो है वो लेफ्ट साइड में और इससे ज़्यादा राइट साइड में नहीं करता दर्द है। हल्का सा यहाँ आके दर्द होने लगता है जी। तो इनको आरओएम में रिस्ट्रिक्शंस आ गई और इनका एक अभी हम कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट करेंगे, जिसके थ्रू हम इनके आरओएम को भी इंक्रीज करेंगे और इनका एक पोस्चरल अलाइनमेंट भी करेंगे। बिल्कुल ढीला छोड़ दिए शरीर को, हाँ ढीला रखिए, बस बस। लंबा सांस लीजिए, सांस छोड़िए, ढीला रखिए कमर, बस टाइट नहीं करना। सांस लीजिए, सांस छोड़िए, ढीला रखिए आराम से। So this was the adjustment for the cervical spine and the lumbar spine. If you have any similar problem, if you have any cervical issue or a lumbar issue, if you have any disc bulge or any spinal issue, you can write down in our comment box. We will get back to you. Thank you viewers for appreciation our work. Thank you for watching our video. Please do subscribe our channel and please press the bell button. Please do like the video also and please share with your family and friends. Thank you very much.